ये बात उस टाइम की है जब खुली हवा में सांस लेना, स्ट्रीट फूड के चटकारे मारना, भीड़ में कहीं भी चले जाना और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में एकदम फंस के सफ़र करना एक आम बात हुआ करती है। गाइस, तो हम हैं कोलकाता में। हमारी फ़्लाइट जो है वो रात को 8 बजे की है और हमारे पास अब 3 से 4 घंटे हैं। 3-4 घंटे में जो मैक्सिमम हो सकता है वो ट्राई करेंगे। आई वुड लव टू सी ट्राम्स ऑपरेटिंग ओवर हेयर। मैंने बचपन में कभी सुना था कि यहाँ पे ट्राम्स चलती हैं और कभी था कि उसको देखूंगा। मुझे आप कोलकाता में जब कभी सोचते हैं तो क्या आपके दिमाग में सबसे पहले आता था? मेरे दिमाग में सबसे पहले येलो टैक्सीज और हावड़ा ब्रिज। कोई ब्रिज दिखता है ना गाइस, तो मुझे लगता है कि मेरा हावड़ा ब्रिज आ गया। राइट साइड में मैं दिखा देता, लेकिन अभी तो आपको जाना है। राइट साइड में आपका हॉर्स ग्राउंड। हाँ, मतलब वो जैसे होता है ना, रेस होता है, मतलब सब सीधा बात जुआ। 2 घंटे में मैं क्या क्या देखूंगा। मैं तो पागल हो जाऊंगा। क्या हमें चूक नहीं रहे, कुछ बताना चाह रहे हैं, लेकिन भैया हमें पता है 2 घंटे में क्या क्या दिखा सकते हैं हमारे को। एमजे कुछ समझ में आ रहा है क्या तेरे को? मुझे सब कुछ समझ आ गया। सब कुछ समझ में आ गया उसको। बुलेट कार्ट वो क्या करता है? हाँ, और कलकत्ता का फेमस वाला जो एक आदमी चल रहा था, हाँ। 2 पहिए में, हाँ। उसको बोलते हैं टाना रिस्का। ये जो टैक्सीज हैं, जो वो एक बंदा जो 2 पहियों वाले लेके जा रहा था, अभी तक यहाँ पे चलता है। तो अपने ट्रेडिशन को भूला नहीं और उसको आज तक भी लेके चल रहा है। गाइस, तो हमने अब सामान रख दिया है कहीं पे सेफ जगह पे, और अब जो है काउंटडाउन शुरू हो चुका है। हम जा रहे हैं यहाँ से विक्टोरिया मेमोरियल हॉल, और वहाँ तकरीबन कुछ आधा पौना घंटा लगेगा हमें घूमने में पूरा, और उसके बाद विल हेड टूवर्ड्स पार्क स्ट्रीट। गाइस, किसी भी जगह पे सिर्फ हम अपना टाइम नहीं देख सकते, वहाँ तक पहुँचने के बाद भी टाइम लग सकता है। जैसे कि यहाँ पे ये लाइन लगी हुई है विक्टोरिया मेमोरियल पे। लाइन में खड़ा हूँ, फटाफट लेनी है टिकट मुझे। उतनी भी बड़ी लाइन नहीं है, ठीक है। आई थिंक लाइन कितनी भी हो, लेकिन अपने को फटाफट लेना है। हम विक्टोरिया मेमोरियल के अंदर आ चुके हैं फाइनली। और ये सफ़र बड़ा शानदार था कि हमने बहुत स्पीड से किया है जो भी किया है, और अभी टिकट्स लेके हम अंदर जा रहे हैं। यहाँ पे क्वीन कभी रही नहीं है ना कभी आई, बट सारे लोग यहाँ पे जरूर आते हैं क्वीन को देखने। गाइस, तो हमने विक्टोरिया मेमोरियल देख लिया है और अब हम बाहर जा रहे हैं, और पार्क स्ट्रीट के लिए सिर्फ हमारे पास 1 घंटा बचा। बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसा लग रहा है सपना पूरा हो गया जैसे। मैंने भैया को बोला है कि ट्रैम भी हमें रात को भी दिखाया, ट्रैम में हम एक बार ही बैठने जाते हैं, चाहे भले वहीं उतर जाए। तो भैया ने हमारी गाड़ी जो है मोड़ लिया। दादा ने जो टैक्सी में थे उन्होंने हमसे 1 रुपया भी नहीं लिया ताकि हमें वो एक्सपीरियंस हो। ये दादा थैंक यू सो मच। हम पार्क स्ट्रीट पहुंच चुके हैं और ये स्ट्रीट इतनी प्यारी और इतनी सेक्सी लग रही है, मज़ा आ गया।
खाने के जॉइंट्स एक्सप्लोर करेंगे, छोटा मोटे गोलगप्पे। एक न्यू मार्केट में यहाँ के लोकल स्ट्रीट फूड मिलता है, वहाँ पे जाएंगे। एंड दैट्स ऑल। हमने गोलगप्पे वाले भैया को बोल दिया, वो हमारे लिए एकदम कड़क गोलगप्पे बना रहे हैं। और मसाला तैयार हो गया, अरे वाह। फिर उसके बाद हमने चिली वाले भैया को बोल दिया है, ये हमारे लिए चीला बना रहे हैं। और हमने बड़ी मूंग दाल के पकोड़े, ये हमारे लिए मूंग दाल के पकोड़े बना रहे हैं। वाह। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि और हम क्या खा पाएंगे। आपको भी बहुत ज़बरदस्त, कुछ कम बेसी नमक मिर्ची मसाला, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बना रहे हो चुरमुर चाट खट्टा मीठा, चुरमुर चाट खट्टा मीठा। पुचका के बाद गोलगप्पे हुए थे पुचका। अच्छा, पुचका और चुरमुर चाट। चुरमुर चाट। मेरा पेट भर चुका है। और अभी हमने वो मूंग दाल का चीला और मूंग दाल की पकौड़ियाँ भी खानी है। खा लेंगे सब। बन गया भैया? वो था पप्पू पुचके वाला। हाँ। ये है रमेश दादा। हम बनाइए हमारे लिए, जैसे आप बनाते हैं वैसे बना दीजिए। ये क्या है? ये आपका लहसुन चटनी है, हाँ। ये धनिया पुदीना चटनी है। अरे वाह। और एक दाल की बढ़िया। ऑसम टेस्ट है। करारी है, अंदर से कड़कड़ की आवाज आ रही है हल्की हल्की। मूंग दाल का चीला। फिशिंग का चटनी है, काफी धनिया पुदीना। ठीक है, धन्यवाद। हर चीज। हाँ, मिर्ची मीडियम। तो हर चीज थोड़ी थोड़ी सी खा रहे हैं। पेट भर गया मेरा, लेकिन मेरा मन नहीं भरा बिल्कुल भी। ये क्या चीज़ है? ओह माय गॉड, पूरा पेट भर गया। एक कुरमुरी की चाट हो रहा है और आनी बाकी है। कुरमुरी की चाट ये क्या होती है, मुझे नहीं पता। ये भल्ला और गोलगप्पे मिक्स है क्या? भल्ला और पुचका, इसको भल्ला क्या कहते हैं? इसको बेसन का पकौड़ी है। बेसन का पकौड़ी है, चूरमुर चाट। मेरे नहीं रहेगा हम लोग। अच्छा, चूरमुर, इसको चूरमुर मरोड़ते हो और उसके साथ उसको भी चूरते हो। चूर मरोड़ते हो? बिना मरोड़े हो गई ना सबसे बाबू। बिना मरोड़े कैसे चूरमुर की चाट बनेगी? एक बना दो कुल्फी। कौन सी वाली है? सीताफल है, चिक्कू है, केसर पिस्ता है। अच्छा, फ्लेवर्स हैं, सीताफल, ये ऑरेंज है। अच्छा। अरे वाह, ये कैसे बनाई आपने? ये इसको बनाते हैं हम। सीताफल, चीकू, सीताफल, चिक्कू, केसर पिस्ता, ऑरेंज। एक केसर पिस्ता दे दीजिए। ना सब खाने के बाद मीठा तो बनता है। मीठा तो कम है, जो बहुत अच्छा लगा। मैं सारा खाना सब कुछ नया नया एक्सप्लोर यहीं कर लिया, सब कर लिया। अब और कोई गुंजाइश नहीं है। बाग से का छोटा चक्कर लगा लिया। अब न्यू मार्केट जाने का कोई अपने को समझ में नहीं आ रहा, टाइम भी नहीं है और पेट में जगह। और काउंटडाउन जो है वो अब ख़त्म हो चुका है और हम अब अपना बैग उठाएंगे और अपनी फ़्लाइट की तरफ बढ़ेंगे। तो ये जो बहुत फास्ट सफ़र था, इसमें बहुत ही एडवेंचर और बहुत ही मज़ा आया। और हम निकलते हैं। टाटा। टाइम कम ज़रूर था बट काफ़ी अच्छा था। पता है, कोलकाता को सिटी ऑफ जॉय भी कहते हैं और ये यहाँ हमने बहुत ही अच्छे से फील किया। विल श्योरली कम बैक टू एक्सप्लोर मोर, बट अंटिल देन विदाई।